शाबान और नन्हा भूत भाग 5। रात फिर से शांत थी, लेकिन इस बार शाबान के कमरे में एक नई चमक थी। उसका सितारा हल्की हल्की रोशनी दे रहा था, जैसे वो कुछ कहना चाहता हो। शाबान ने धीरे से पूछा, क्या बात है, तुम इतना चमक क्यों रहे हो? तभी अचानक वही सुनहरी रोशनी फिर से कमरे में फैल गई और नन्हा भूत प्रकट हो गया। शाबान, भूत ने उत्साहित होकर कहा, तुम्हें एक नई जिम्मेदारी मिलने वाली है। शाबान हैरान हुआ, कैसी जिम्मेदारी? भूत बोला, अब तुम खुशियों के रक्षक बनने के और करीब हो, लेकिन इसके लिए तुम्हें एक और परीक्षा पास करनी होगी। कैसी परीक्षा? शाबान ने उत्सुकता से पूछा। भूत ने बताया, इस बार हमें डर की घाटी में जाना होगा। वहाँ एक छोटा बच्चा फंसा हुआ है जो अपने डर की वजह से बाहर नहीं आ पा रहा। शाबान ने बिना देर किए कहा, तो चलो, हमें उसकी मदद करनी होगी। जैसे ही दोनों ने हाथ मिलाया, वे एक रहस्यमयी जगह पर पहुंच गए। चारों ओर धुंध, अजीब आवाजें और डरावना माहौल। शाबान थोड़ा घबराया, लेकिन उसने अपने सितारे को कसकर पकड़ लिया। अचानक उन्होंने देखा, एक छोटा बच्चा एक कोने में बैठा कांप रहा था। शाबान धीरे धीरे उसके पास गया और बोला, डरो मत, हम तुम्हारी मदद करने आए हैं। बच्चे ने डरते हुए कहा, यहाँ हर तरफ डर है, मैं बाहर नहीं जा सकता। तभी चारों तरफ से डरावनी परछाइयां आने लगी। शाबान का दिल तेजी से धड़कने लगा, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने आंखें बंद की और कहा, डर सिर्फ हमारे मन में होता है, अगर हम हिम्मत रखें तो कुछ भी मुश्किल नहीं। जैसे ही उसने ये कहा, उसका सितारा तेज चमकने लगा। रोशनी फैलते ही सारी डरावनी परछाइयां गायब होने लगी। बच्चा धीरे धीरे खड़ा हुआ और मुस्कुराने लगा। तुम सही कह रहे थे, अब मुझे डर नहीं लग रहा, उसने खुशी से कहा। कुछ ही पलों में पूरी घाटी रोशनी से भर गई। डर की जगह अब सुकून और खुशी ने ले ली थी। नन्हा भूत मुस्कुराया, शाबान, तुमने एक और दिल से डर निकाल दिया, तुम सच में खास हो। शाबान ने हंसते हुए कहा, जब तक मैं किसी की मदद कर सकता हूँ, मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा। तभी फिर से रोशनी चमकी और दोनों वापस कमरे में आ गए। इस बार शाबान का सितारा और भी ज्यादा चमक रहा था, जैसे वो हर डर को मिटाने की ताकत पा चुका हो। कहानी का संदेश, डर से भागने की बजाय उसका सामना करना ही असली बहादुरी है। कहानी अभी खत्म नहीं हुई। अगला भाग देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।